न्यू गिल ट्रक वाली पात्रा बाईपास जो गड्डी सामने देख रहे हो टाटा 3518 सी जीन की गड्डी है हरियाणे की। सारी गड्डी का रिव्यू करवाना थोनों सिरे तो लैके भोलेनाथ के मंदिर तो गुड एरिया एक मकार एरिया सारा स्टील वर्कर होया है, बहुत साफ सुथरा काम होया। स्टील के खंडे स्टील के हैंडल राजस्थानी खंडे पट्टी हेठां टायर बदरी सिरे तो सिरे तक देखो गड्डी बहुत साफ सुथरी है। साइड तो देखो वाटर प्रूफ लाई का टूल है, स्टील का वर्कर होया सारा 26 गेज की स्टील है, बहुत हैवी और बहुत साफ सुथरा कम। रंग टेप रेडियम इलैक्ट्रीशियन सारा वर्कशॉप के अंदर होंदा है कम, किते भी बाहर जाने की लोड़ नहीं। कंप्लीट गड्डी करके कढ़ते हैं बाहर और बहुत साफ सुथरा काम है। देखो बहुत सफाई का काम है और बहुत लुक बनी है गड्डी की। लरां दे डिजाइन बहुत वधिया ने। दिल्ली या टूल बक्स सारा लोहे के फट्टे नाल सपोर्ट लाई है वधिया है ना। डाला फुल रेडियम डाले उत्ते ओरिजिनल रेडियम है सारा। बत्ते च भी प्लेट पाई है, हेठां चासी से भी प्लेट लाई है, बिल्कुल सिद्धू। साइड तो देखो सारा बहुत साफ सुथरा काम बने। दिल्ली जाल पार्टी भी आई हुई है जीन के बंदे ने, उन्होंने भी थोड़ी गल करावांगे इस तरह का काम बनया थोड़ा। रगेश की गड्डी है जीन्स तो। हाँ जी रगेश जी, हाँ जी, कैसा बनया काम आपका? काम बहुत बढ़िया बनया। बढ़िया बने? हाँ बढ़िया बढ़िया, खुश हो? दिल खुश है बिल्कुल, बहुत बढ़िया। साढ़े मकैनिक करनी कोई गलबात? मकैनिक ने अच्छा काम कराया आपने। अच्छा। बहुत बढ़िया काम कराया। और रंग रुंग सब साफ सुथरा बिल्कुल फर्स्ट क्लास काम है। हमारी आत्मा बिल्कुल खुश है, दिल खुश है। खुश होना चाहिए हो, काम तो चलते ही रहते हैं, बंदे की आत्मा खुश हो बस। कारोबार वाधा तो करता है, वर्कशाप भी वाधा होंदा है, गड्डी वाले भी वाधा होंदा है। आ साडा मार्का है न्यू गिल ट्रक वाली पात्रा बाईपास। विचों भी रिव्यू करवाना तुहानूं सारा कैबिन देखो। बैड सीट बहुत साफ सुथरी है, बहुत सोहना कपड़ा चढ़िया है, बहुत हैवी स्लीप वेल की गद्दी है, 5 साल गद्दी खराब नहीं होंदी। सीट मगर 2 ते डराला बहुत साफ सुथरा डिजिटल सनमे का सारा रेडी कैबिन बनया हुआ है। डेक भी स्क्रीन लाई है, बोट बक्सा बहुत शानदार बनाया है। आ भी बक्सा बनाया है कोई चीज़ वास्ते रखने वास्ते। बाबा जी का मंदिर आ भोलेनाथ का। फैन चार्जिंग
ਬੈਂਫਰ ਮਸ਼ੀਨ ਵੀ ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਫਿੱਟ ਕਰੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਾਫ ਸੁਥਰੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਗੱਡੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਗੱਡੀ ਦੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਕਾਰ ਦੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਂਫਰ ਮਸ਼ੀਨ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸੈਟਿੰਗ ਹੈ ਬੈਂਫਰ ਮਸ਼ੀਨ ਦੀ ਕਰੀ ਹੋਈ। ਸਾਰਾ ਕੈਬਨ ਬਹੁਤ ਸਾਫ ਸੁਥਰਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਹੈ। ਸੀਟਾਂ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸਾਫ ਨੇ, ਤੋਂ ਪੱਧਰ ਸੀਟ ਹਨ ਬਿਲਕੁਲ। ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਤਾਕੀ ਨਾਲ ਹੈ ਲਾਈਟਾਂ ਦਾ। ਆ ਦੇਖੋ, ਜੇ ਤਾਕੀ ਲਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਔਨ ਆਫ ਆ, ਔਨ ਆਫ ਆ। ਤਾਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਸਟਮ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਗੱਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਪਾਇਦਾਨ LED ਲਾਈਟਾਂ ਨੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ, ਸਾਰੀਆਂ ਟਾਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨੇ।